અમદાવાદના વસ્ત્રાલ વિસ્તારમાં જાહેર રસ્તા પર લુખ્ખા તત્વોના આતંકના વિડીયો વાયરલ થયા હતા જે બાદ ગુજરાત પોલીસ એક્શન મોડમાં આવી છે અને તમામ આરોપીઓને ઝડપીને તેમના વિરુદ્ધ કાયદેસરની કાર્યવાહી હાથ ધરી છે ત્યાં જ વસ્ત્રાલની ઘટના બાદ ગુજરાતના ડીજીપી વિકાસ સહાય દ્વારા ગુંડાઓનું લિસ્ટ બનાવીને તેમના પર લગામ કસવા માટે સો કલાકનું અલ્ટિમેટમ આપવામાં આવ્યું હતું पूर्ण थी गयुटी मर्यादा समाप्त पुलिस पर एक्शन मोडी रही तीन हजार आठ हजार तीन सौ चौहत्तर लोगों की सूची बनाई उसमें से बहुत से लोग ऐसे निकले जिनका अवैध बांधका उन्होंने किया है या सरकारी जमीन पर इंक्रोचमेंट किया है या उन्होंने बिजली कनेक्शन गैर ढंग से लिया हुआ है तो ऐसे लोगों के विरुद्ध में कार्रवाई करनी शुरू हो गई और आप जानते हैं कि पिछले दो दिन में बहुत सारे इलीगल कंस्ट्रक्शन को हमने डिमोलिश किया है अहमदाबाद में किया है सूरत में किया है राजकोट में किया है इलीगल बिजली कनेक्शन बहुत सारे निकाले गए हैं बहुत सारे हटाए गए हैं करीब करीब जहां तक मेरे मेरे पास अभी जो सूचना है 200 ऐसे लोग हैं जिनकी इलीगल इलेक्ट्रिस कनेक्शन थी जिसको विरुद्ध में हमने सर की कार्यवाही की है करीब सेवेंटी सेवन इलीगल कंस्ट्रक्शंस के या या हो चुके हैं प्रगति में। हमारे यहाँ स्टेट मॉनिटरिंग सेल होती है जो प्रोहिबिशन के विरुद्ध में कार्यवाही करती है स्टेट मॉनिटरिंग सेल ने कुल 24 टॉप गुटलेगर्स की यादी तैयार की थी उन 24 में से 19 ऐसे इलीगल प्रॉपर्टीज हमने आइडेंटिफाई किया है और उनका डिमोलिशन भी हमने शुरू कर दिया है हम यहां बात कर रहे हैं उस वक्त अहमदाबाद में अभी ये डिमोलिशन चालू है तो हम ये मानते हैं हम सबका ये मानना है कि गुजरात एक शांति प्रिय राज्य है यहाँ के लोग बहुत ही शांति प्रिय लोग इतने बड़े राज्य में कोई ये आठ दस हजार लोग लोगों की सलामती लोगों की सुरक्षा को किसी भी ढंग से करे। ये हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे इसलिए इन सभी लोगों के विरुद्ध में होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच से कड़क कार्यवाही की जाए शिक्षात्मक कार्यवाही की जाए उसके लिए गुजरात पुलिस की सभी एकमे तैयार हैं और एक साथ मिलकर हम ये काम करने वाले हैं आज गोधरा में हमने एक राज्य स्तर का क्राइम कॉन्फ्रेंस रखा था और उस क्राइम कॉन्फ्रेंस में राज्य के सभी वरिष्ठ पुलिस अधिकारीगण सभी पुलिस कमिश्नर सभी रेंज हेड्स यहाँ उपस्थित थे और उसमें हमने हमारी जो फ्यूचर प्लानिंग है हमारा जो फ्यूचर स्ट्रेटजी है हमारा जो फ्यूचर रोड मैप है उसको भी हमने उसकी चर्चा की है उसको तय किया है और आने वाले दिनों में ये जो हमारे एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं गुजरात राज्य को शांति और રાજ્યભર માંથી ગુંડા ને પકડીને તેમના વિરુદ્ધ કાયદેસરની કાર્યવાહી કરવાનું શરૂ કરી દીધું છે રાજ્ય સરકારે એક લિસ્ટ જાહેર કરીને ઓગણીસ ઠેકાણો પર બુલડોઝર એક્શન કરવાની જાણકારી આપી છે અમદાવાદ મહેસાણા જુનાગઢ ભરૂચ કચ્છ સુરેન્દ્રનગર રાજકોટ અને સુરત જિલ્લામાં છે પોલીસ અનુસાર લિસ્ટેડ અપરાધીઓ વિરુદ્ધ કાયદેસરની કાર્યવાહી કરીને તેમને તડીપાર કરવા માટે આ સાથે જ વાહન જપ્તી વીજળી અને ગટર કનેક્શન કાપવાની સાથે બુલડોઝર એક્શન પણ કરવામાં આવશે